असम पूरी तरह से तबाह हो चुका है। लगभग 7 लाख से भी ज्यादा लोग बेघर हो गए हैं। अभी तक लगभग 68 लोग मारे जा चुके हैं। इस वीडियो से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि किस तरह लोग रहने और खाने को लेकर परेशान हैं। कई लोगों के पास तो पानी के चलते खाना पहुंच ही नहीं रहा है भाई, और ये सब बात कोई मीडिया नहीं बता रही है। तो इसी बीच एक पिता का वीडियो आया है। आप देख सकते हैं एक पिता अपने बच्चों को बचाने के लिए एक पिता अपना जान दांव पे लगा देता है। फिर यही कुछ बच्चे बड़े होकर बोलते हैं तूने मेरे लिए किया ही किया है। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि इन सभी का जल्दी से जल्दी हेल्प किया जा सके, और ये वीडियो उन तक पहुंचाइए जो जीते जी अपने पिता का कदर नहीं करते हैं।